अपना सारा सामान इकट्ठा करेंगे। पाइप्स ले लेंगे, उनके साथ एल्बो ले लेंगे, टी जॉइंट्स ले लेंगे और ग्लू, UHU भी यूज़ कर सकते हैं, एल्फी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद दूसरा स्टेप ये है कि हम अपने स्टैंड के साइज़ के मुताबिक पाइप्स को कट कर लेंगे आरी के मदद से। स्टेप 3 स्टैंड बनाने का ये है कि आप जितने स्टैंड बनाना चाह रहे हैं उतने स्टैंड के लिहाज से आप अपनी एक बेस तैयार करें। जैसे कि मैं इस वक्त जो स्टैंड बना रहा हूँ वो मैं एक बेस तैयार करूँगा और उसके ऊपर 3 स्टैंड लगाऊँगा। मतलब कि 3 स्टैंड के लिए एक बेस तैयार कर रहा हूँ और ये आपके सामने 3 स्टैंड्स के लिए एक बेस तैयार हो गई है। स्टेप 4 स्टैंड बनाने का ये है कि हम सबसे पहले एक छोटा स्टैंड जो कि हाइट में सबसे छोटा होगा वो हम तैयार करेंगे। उसके लिए हम 2 पाइप लगाएंगे सेम ही हाइट के, उसके ऊपर 2 एल्बो लगाएंगे और फिर एक वर्टिकल पाइप दोनों एल्बो के साथ जोड़ देंगे और छोटा स्टैंड तैयार। स्टेप 5 इस स्टैंड बनाने का ये है कि अब हम दूसरा स्टैंड तैयार करेंगे जो कि पहले स्टैंड से थोड़ा सा हाइट में ज़्यादा होगा। उसके लिए भी हम 2 पाइप कट करेंगे सेम ही हाइट के और उनके साथ भी एक एल्बो लगाएंगे, दोनों पाइप्स के साथ एक एक एल्बो, और उनको एक वर्टिकल पाइप्स के साथ जॉइंट करके एक दूसरा स्टैंड तैयार कर लेंगे और दूसरा स्टैंड भी अब आपके सामने तैयार हो गया है। स्टेप 6 इस स्टैंड बनाने का लास्ट स्टेप है जिसमें हम अपना थर्ड और लास्ट स्टैंड तैयार करेंगे। उसके लिए हम 2 हॉरिजॉन्टल स्टिक्स सेम हाइट की काट लेंगे। वो बाकी 2 स्टैंड से थोड़ी सी हाइट में ज़्यादा होगा और उन 2 हॉरिजॉन्टल पाइप्स के एंड पे अब हम एल्बो नहीं, अब हम लगाएंगे टी रॉड्स लगाने के बाद हम एक टी रॉड पे अपना फीड बाउल भी अटैच कर सकते हैं, जिसके लिए ये होगा कि जो तोता बैठेगा उसके लिए हम दाना वगैरह उसके अंदर रख सकते हैं। एक साइड पे हमने अपना फीड बाउल लगा दिया है।